तो चलिए आज बनाते हैं कुछ मैदे से रेसिपी चीला या डोसा बेसन और सूजी का अगर खा के आप उब चुके हैं तो आज चलिए झटपट कुछ मैदे से बताती हूँ आपको। तो यहाँ पर सबसे पहले ना अगर हम कोई भी चीज़ मार्केट से लाते हैं चाहे वो सूजी हो या मैदा तो एक बार आप चलनी की हेल्प से उसे चाल लीजिए ताकि थोड़ी बहुत भी अगर गंदगी हो तो वो चलनी में ही रह जाए। तो यहाँ पे मैंने मैदे को अच्छे से चाल लिया है और फिर यहाँ पर एक कैसरोल में मैं मैदे खान 2 लोगों के हिसाब से यहाँ पे तैयार करूँगी मैं बैटर। तो एक बड़ी साइज़ का मैंने प्याज लिया है और इसको हम करेंगे एकदम फाइन चॉप। तो यहाँ पे फाइन चॉप मैं हाथ से ना करके हेल्प लूँगी चॉपर से। तो यहाँ पर प्याज को मैं कट करके डालूँगी चॉपर में। और क्योंकि इसमें जाना है प्याज और टमाटर तो प्याज और टमाटर को एक साथ ही चॉप कर लेते हैं। अलग-अलग आप चॉप करके डालिए या एक साथ डालिए। मिलना तो दोनों को जाके बैटर में एक साथ ही है। तो इसलिए हम एक साथ चलिए फटाफट चॉप कर लेते हैं। और यहाँ पे देखिए हमारा आराम से चॉपर मशीन में झटपट चॉप हो चुका है। थोड़ा टाइम बच जाता है अगर आपके पास चॉपर मशीन है। यहाँ पे हम फाइन चॉप करेंगे हरी मिर्च कम ज़्यादा अपने अनुसार रख सकते हैं। तो ये इस मैदे में सबसे पहले हम डालेंगे यहाँ पर दही। दही अगर खट्टी हो ना तो फिर काफ़ी टेस्ट आएगा यहाँ पर। तो दही को थोड़ा सा फेंटने के बाद हमने यहाँ पे ऐड किया थोड़ी सी सूजी। सूजी बिल्कुल ऑप्शनल है, अगर आप डालना चाहें तो डाल सकते हैं, नहीं तो स्किप भी कर सकते हैं। और यहाँ पे थोड़ा-थोड़ा पानी डाल के आप बैटर के घोल को तैयार करेंगे यहाँ पर। ऐसा ना हो कि बहुत ज़्यादा पानी की तरह हो जाए या बहुत ज़्यादा, क्योंकि ये देखिए मैदा और सूजी दोनों ही पानी ऑब्ज़र्व करते हैं, इसलिए हम थोड़ा-थोड़ा यहाँ पे पानी डाल के फिर हमने जो यहाँ पे वेजिटेबल कट किए थे, आप वेजिटेबल जो भी डालना चाहें। मैं बेसिक हर घर में टमाटर और मिर्च प्याज़ मिर्च तो होता ही है। फिर हमने डाला यहाँ पे लाल मिर्च पाउडर, कश्मीरी लाल मिर्च एक कलर आने के लिए, सफ़ेद नमक यहाँ पे और काला नमक का एक अच्छा स्वाद आता है और उसके साथ जीरा। इन सब को डालने के बाद आप जीरा पाउडर कर सकते हैं, थोड़ा ब्लैक पेपर भी ऐड कर सकते हैं, इसका एक अलग स्वाद आएगा। और थोड़ा-सा पानी डाल के यहाँ पे बैटर को हमने फिर से घोला है। तो चलिए यहाँ पे सबसे पहले सीज़निंग कर लेते हैं तवे की, और तवा अच्छे से गर्म होने के बाद ही बैटर डालेंगे। तो यहाँ पे कितना थिकनेस रखना है आपको इस घोल का, ये आपके ऊपर डिपेंड करता है। अगर आप बहुत ज़्यादा मोटा बनाएंगे तो क्योंकि ये मैदा है बहुत धीरे धीरे सीजेगा, तो आपको बहुत कम आंच में इसको बनाना है, एकदम लो फ्लेम में आपको इस डिश को बनाना है। और मैदे को एकदम पतला फैलाइएगा, घोल उस तरीके से रखिएगा कि आपका बैटर बहुत ज़्यादा तवे पे जाने के बाद बहुत मोटा ना बने बहुत पतला ना बने। तो ये देखिए कितना ब्यूटीफुल कलर आया है, तो इस तरीके से कलर आना चाहिए आपका डोसे की तरह। और इसको हम प्रेस कर करके अच्छे से घुमा घुमा के सेकेंगे ताकि मैदा अच्छे से यहाँ पे सीज जाए, क्योंकि मैदे को सीजने में थोड़ा वक्त लगता है। और इसको आप चीले की तरह चाहे तो डायरेक्ट तले या डोसे का शेप दे सकते हैं। और इस तरीके से आप फिर टेस्ट करें। कैसी लगी आज की रेसिपी कमेंट बॉक्स में ज़रूर बताएं। पसंद आए तो लाइक कमेंट सब्सक्राइब और फॉलो करना ना भूलें। तो चलिए इसी तरीके से बाकी बना लेते हैं, लेकिन आप इस तरीके की चीले को पतला ही रखिएगा। तो ये एक मैदे से नई रेसिपी, मैदे का डिश होता है ना तो जल्दी पेट भर जाता है, तो आप इस तरीके की रेसिपी ट्राई कर सकते हैं।